हॅलो एव्हरी वन वेलकम टू माय चॅनल लर्न इंग्लिश बिंग्लिश मराठीतून ऑफन वी आर कन्फ्युज अबाउट फॉर्मिंग सेंटेन्सेस इन इंग्लिश विथ बी वर्ब लाईक इज एम आर वॉज वेअर शॅल बी अँड विल बी दॅट इज वेन टू यूज आय एन जी आफ्टर दीज वर्ड्स अँड वेन नॉट टू बऱ्याच वेळा आपण इंग्रजीमध्ये वाक्य बनवताना इज ॲम आर वॉज वेअर शाल बी अँड विल बी नर कधी आई एन जी ला कधी नाही बदल गोंधळतो अक्सर हम अंग्रेजी में इज एम आर वॉज 'shall be' बी 'will बी के साथ वाक्य बनाते समय आई एन जी कभी लगाना है या नहीं लगाना है उसके बारे में बोखला जाते है टुडे वी विल लर्न ट्रिक अबाउट द बी वर्ब्स आज अपन म्हणजे असणे क्रियापदा बदल युक्ति शिकूया आज हम बी यानी होना इस क्रियापद के बारे में तरकीब सीखेंगे लिसन टू द फॉलोइंग सेंटेंसेस पुढ़ वाक्य निम्नलिखित वाक्यों को सुने आई एम अ स्टूडेंट मी एक विद्यार्थी आहे। मैं एक छात्र हूं आई एम स्टडिंग मी अभ्यास करत आहे। मैं पढ़ रहा हूँ ही इज अ बॉय तो एक मुलगा आहे वह एक लड़का है ही इज प्लेइंग तो खेळत आहे वह खेल रहा है वब प्लस आय एनजी फॉर्म इज यूज्ड इन ऑल कंटिन्यूअस टेन्सीस दैट इज प्रेजेंट कंटिन्युअस पास कंटिन्यूअस एंड फ्यूचर कंटिन्युअस टेन्स वब अधिक आय एनजी चा वापर सर्व काळामध्ये क्रिया चालू आहे हे दर्शवण्यास सर... दर्शवण्यासाठी केला जातो वर्ब प्लस ing का उपयोग सभी कालों में क्रिया का जारी होना दर्शाता है दैट टाइम आफ्टर द सब्जेक्ट इन प्रेजेंटेंस वी यूज इज एम आर कर्त्याच्या नंतर वर्तमान इज एम आर चा वापर करतो। उस समय वर्तमान काल में हम कर्ता के बाद इज एम आर का प्रयोग करते हैं इन दी पास टेन्स वी यूज वॉज एंडर भूत कालाजर ताल में हम वॉज और वेर का प्रयोग करते हैं फ्यूचर टेन्स शाल बी एंड विलबी भविष्य का शाल बी और विपर कर भविष्य काल के लिए हम be और be का प्रयोग करते हैं

दे आर followed बाय सम actual वर्ब प्लस आय एन जी त्यांच्या वापरानंतर कोणतं तरी क्रियापद म्हणजे क्रिया दर्शवणारा शब्द अधिक आय एन जी येतो उसके बाद कोई वास्तविक क्रियापद जो कार्य दर्शाता है ऐसा शब्द प्लस आय एन जी का उपयोग जसं आय एम स्टडिंग मी अभ्यास करत आहे अभ्यास करने हे क्रियापद म्हणजे अभ्यास चालू आहे ही क्रिया घड़त है मैं पढ़ रहा हूँ पढ़ना क्रियापद है पढ़ने की क्रिया जारी है ही इज प्लेइंग तो खेल है खेलने क्रियापद है खेलने क्रिया चालू आहे हा चा बोध हो तो वह खेल रहा है खेलना क्रियापद है खेलना जारी है सो so, whenever we वी a अ in इन अ tense टेन्स विथ सम or ऑर ॲक्शन वर्ड वी यूज हेल्पिंग वर्ब्स अँड plus प्लस आय एन जी तर जेव्हा आपण चालू काळातील वाक्य बनवताना एखाद्या क्रियापदाचा वापर करतो तेव्हा आपण सहाय्यक क्रियापद आणि क्रियापद अधिक आय एन जी असं रूप वापरतो तो जब भी हम अपूर्ण काल में वाक्य बनाते समय क्रियापद का उपयोग करते हैं तब सहायक क्रियापद और क्रियापद अधिक आईनजी का प्रयोग करते हैं नाउ लेट्स लर्न अबाउट टू बी एज अ वर्ब आता अपन टू बी चाह क्रियापद कसा कर टू बी चाहिए इज एम है ना टू बी ऐसी वेगवेगे वेग रूप मनता शिकलो तापर अपन सहायक क्रियापद मन के अभी तक हमने ये देखा कि टूबी के एम आर ये सब रूप है उसको हम सहायक क्रियापद के बारे में के तौर पे कैसे यूज करते वो देखा अभी हम इसको वर्ब यानी क्रियापद कस वापर तो ते बगड़ा आहोत अभी हम टूबी का उपयोग क्रियापद के तौर पर कैसे किया जाता है वह देखेंगे B verbs indicate a state of being. B मंजर अशने हे इखादा गोष्टी चीज स्थिति दर्शाते। B यानी होना यह कोई चीज की स्थिति दर्शाता है। In the simple present tense, we use different forms of the B words. सामान्य वर्तमान काल आपन B या शब्दाची वैग-वैगरी रूपे वापरतो। साधारण वर्तमान काल में हम B इस शब्द के भिन्न भिन्न रूपों का उपयोग करते हैं प्रेजेंट टेन्स इज एम आर वर्तमान काल में इज एम आर का उपयोग होता है पास्ट टेंस वॉज वेर भूत कालाज वेर भूत काल में वॉज वेर एंड फ्यूचर टेंस बी विल बी भविष्य शैल बी विल बी और भविष्य काल में बी बी विल भी का यूज करते करते हैं उपयोग फॉर्मिंग अफर्मेटिव सेंटेंसेस इन दी सिंपल प्रेजेंट टेंस यूजिंग टू बी वर्ब वी यूज फॉलोइंग वर्ड ऑर्डर टू कंस्ट्रक्ट अ बेसिक सेंटेंस साध्या वर्तमान काल टू बी क्रियापदा उपयोग करून सकारात्मक वाक्य बनवता की रचना पुढ़ प्रमाण करते साधारण वर्तमान काल में टू बी क्रियापद का प्रयोग करते समय हम आगे बताए गए रचना का उपयोग करते हैं सब्जेक्ट प्लस टू बी वर्ब प्लस रेस्ट ऑफ द सेंटेंस नो अदर वर्ब करता अधिक टू बी क्रियापदाचं काळाप्रमाणे रूप आपण जे वरती पाहिलं प्रेझेंट टेन्स इज एम आर पास्ट टेन्स वॉज वेअर आणि फ्युचर टेन्स विल बी शाल बी अधिक उरले वाक्य ज्यादा दुसर को क्रियापद नहीं करता प्लस टू बी क्रियापद का काल के अनुरूप रूप जो हमने ऊपर देखा प्रेजेंट टेंस में इज एम आर पास टेंस में वाज़ वेर और फ्यूचर के लिए विल बी शेल बी प्लस बचा हुआ वाक्य जिसमें दूसरा कौन सा भी क्रियापद नहीं रहेगा सो so, नो no, other verb is required as we are not describing any action but simply stating some facts like existence, location, identity, emotions, relationships, the senses or thoughts, etc. याचा अर्थ दुसऱ्या कोणत्याही क्रियापदाची आवश्यकता नाहीये कारण आपण कोणत्याही क्रियेबद्दल बोलत नसून फक्त काही तथ्य जसं अस्तित्व ठिकाण ओळख भावना नाती अवस्था विचार इत्यादि बदल बोलत इसका मतलब अन्य कोई क्रियापद की आवश्यकता नहीं है क्योंकि हम कोई भी क्रिया के बारे में बात नहीं कर रहे हैं बल्कि कोई तथ्य जैसे अस्तित्व स्थान पहचान भावनाएं रिश्ते अवस्था या विचार आदि के बारे में बोल रहे होते हैं। फॉर एग्जाम्पल आई एम अ स्टूडेंट मी एक विद्यार्थी आहे मैं एक छात्र हूँ, नो अदर वर्ब स्टुडंट इज अ नाउन ही इज अ बॉय तो एक मुलगा आहे वह एक लडका है, नो अदर वर्ब बॉय इज अ नाउन वरील दोन्ही वाक्यामध्ये दुसरं कोणतंही क्रियापद नाही आहे स्टुडंट आणि बॉय हे नाऊन आहेत उपरी दोनों वाक्यो में दूसरा कौन सा भी क्रियापद नहीं है स्टूडेंट और बॉय ये नाउन है ही इज डैन स्मिथ आइडेंटिटी तो डैन स्मिथ है वह डैन स्मिथ है डैन स्मिथ नाउ यानी नाम है तो नो अदर वर्ब दे आर फ्रॉम स्पेन एग्जिस्टेंस ते स्पेन से आहेत, वो स्पेन से है स्पेनचे रहिवासी स्पेन के रहने वाले, यानी अस्तित्व नो अदर वर्ब शी इज अ डॉक्टर अगेन आयडेंटिटी ती किंवा त्या डॉक्टर आहेत वह डॉक्टर है डॉक्टर ओळख पहचान नो अदर वर्ब मीना इज हिज सिस्टर, रिलेशनशिप मीना त्याची बहीण आहे मीना उसकी बहन है हिज sister, ताची बहन नात उसकी बहन यानी रिश्ता नो no verb. वी आर at होम लोकेशन आम्ही घरी आहोत हम घर पे है At होम घरात, यानी घर में ठिकाण स्थान नो अदर वी इज थर्टी टू एज ती बत्तीस वर्षाची आहे वह बत्तीस की है बत्तीस वय यानी no other verb, नो अदर इज अवेक स्टेट मांजर जागी आहे बिल्ली जाग रही है अवेक अवस्था नो no अदर is इज साइज नाईन नऊ नंबरचा कुर्ता आहे कुर्ता नऊ नंबर का है हर अपार्टमेंट इज व्हेरी स्मॉल साईज तिचं घर लहान आहे उसका घर छोटा है नाईन स्मॉल हे माप आहे नाप है नो अदर वर्ब द स्काय इज ब्लू अँड सो इज माय फेवरेट कलर कलर आकाश निळा आहे आणि माझा आवडता रंग सुद्धा हे संयुक्त वाक्य है आकाश नीला है और मेरा पसंदीदा रंग भी यह संयुक्त वाक्य है दोन साधी वाक्य अशी बनली अस्ती दो वाक्य इस तरह बनते थे द स्काई इज ब्लू फुल स्टॉप माई फेवरेट कलर इज ऑल्सो ब्लू ब्लू रंग नो अदर वर्ब वी आर बिजी स्टेट आहोत हम व्यस्त है बिजी अवस्था नो अदर वर्ब आई एम फाइन और आई एम हैप्पी और आई एम सैड ये मूड दर्शाता है मूड दाखो तो। मी ठीक है मी आनंदी है मी दुखी है मैं ठीक हूं मैं खुश हूं मैं दुखी हूं फाइन हैप्पी सैड भाव नो अदर वर्ब वाय न्यू टीचर इज वेरी नाइस थॉट्स माझे शिक्षक शिक्षिका चांगले आहेत मेरे अध्यापक अध्यापिका अच्छे है व्हेरी नाईस nice. हे माझं मत झालं मेरा विचार है नो अदर वर्ब सो लेट्स revise वन्स अफर्मेटिव्ह forms ऑफ टू बी विथ various subjects. तर एकदा एक वेगवेगळ्या कर्त्यांबरोबर टू बीची सकारात्मक रुपांची उजळणी करूया एक बार अलग अलग कर्ताओं के साथ टूबी के सकारात्मक रूपों को दोहराते हैं आई एम मी आहे मैं हूँ। यू आर तू हो एक लक्षा घया सिंगुलर है एक वचनी एक वचन है व्यक्ति वयाने लहान कि वा यू वापरत व्यक्ति उमर से छोटी हो या बड़ी You का ही प्रयोग किया जाता है ही इज तो आहे, वह है इथे सुद्धा व्यक्ति वयाने लहान कि यहां भी व्यक्ति उम्र में छोटी या बड़ी हो ही का ही प्रयोग किया जाता है शी इज ती आहे, वह है वै व्यक्ति कीवा लहान कि तरी शी वापरतात। व्यक्ति उम्र में छोटी हो या बड़ी शी का ही प्रयोग किया जाता है इट इज वह है नपुक नपुंसकलिंगी एक वचनी नपुंसक एक वचन वी आर आम्ही आहोत हम है मी आतर मे अनेक वचनी आदरार्थी नवे मैं और अन्य यानी अनेक वचन आदरयुक्त नहीं आहत आप हो प्लूरल ऑफ यू अनेक वचनी अनेक वचनी यू आदरार्थी नहीं अनेक वचन आदरयुक्त नहीं यू मतलब तू तु और तुम लोग उसके हिसाब से यू दे आर दे आहेत वे है प्लूरल ऑफ ही अनेक वचन का अनेक है आदर युक्त नहीं थैंक्स फॉर लिसनिंग प्लीज रिमेम्बर दीज रूल्स एंड प्रैक्टिस बाय फॉर नाओ हैप्पी लर्निंग